अपने ब्लॉग में आपका स्वागत करता हूं। आज का मेरा वॉशिंग पीट पे ड्यूटी है। जो ब्रेक पैड बेकार हो चुका है, घिस गया है, ब्रेक पैड लगेगा। आज देखा जाएगा पूरा वीडियो। यह वॉशिंग पीट है जहां पे गाड़ी आकर धुलती है, अच्छे से साफ़ सफाई होता है और मेंटेनेंस किया जाता है हर कोच का, क्या खराबी है क्या नहीं खराबी है। फिर उसके बाद गाड़ी को चलाया जाता है। 22 नंबर बोगी में जाना है, काफ़ी दूर पड़ रहा है, यहाँ से लास्ट में जाना पड़ेगा। सबसे लास्ट कोच का ब्रेक पैड घिस गया है। ब्रेक पैड ये भी चेंज होगा, इधर का भी चेंज होगा, दोनों चक्के का चेंज होगा। कुछ भी काम नहीं ऊपर से काफी बराबर जाएगा, उसमें बराबर जाएगा। हाँ थोड़ा थोड़ा लगाइए बाकी को पूरा घिस गया। बोल रहे हैं हो गया बंद। इधर भी खोल दे, वाला सही है ना? हाँ वाला लगा दिए, ठीक है। खोल दो ना, खुल गया दोनों साइड का। दो कोच का, दो बोगियों का ब्रेक पैड घिस गया था, उसे चेंज करना था और अर्थ वायर भी चेक करना था, जो कंप्लीट हो चुका है अच्छे से। लास्ट में जा रहे हैं हम लोग रूम पे।